Lahore Tax Bar Association, Federal Board of Revenue, Regional Office Lahore, Lahore Chamber of Commerce aur Institute of Chartered Accountant, ICAP Coordination Committee Lahore Tax Bar ka mushtarka amnesty scheme 2019 par seminar ka inkaad. Amnesty scheme ke joint seminar mein FBR Regional Office Lahore, LTU ke Chief Commissioner Asam Majid, RTU 1 ke Chief Commissioner Nadeem Hussain Rizvi, RTU 2 ke Chief Commissioner Sadia Sadaf Jalani, ICAP ke Naib Sadar Iftikhar Taj, Lahore Chamber of Commerce ke Naib Sadar Fahim aur Rahman Sehgal, Lahore Tax Bar ke Sadar Purum Shahbaz Bhatt, Naib Sadar Ashak Rana, General Secretary Thaqab Munir Rana, Joint Secretary Numan Taj, Finance Secretary Hafiz Tanveer, Chairman ICAP Coordination Committee, Lahore Tax Bar Sayyid Hassan Ali Qadri, Chairman IT Lahore Tax Bar or Lahore High Court Bar, Kari Zohibur Rahman Zubairi, Lahore Tax Bar ke Group Leader or Sabik Sadur, Lahore Tax Bar Shahbaz Bhatt, Rana Munir Hussain, Kari Habibur Rahman Zubairi Samet, Pakistan or Lahore Tax Bar ke Sabik Ohdedaran or Membran or FBR ke Afsaran Samet, Tajiron or Vukla ke Kasir Tahadat ne Shirkat ki. Program ka aagaz Tilawat e Kalam Pak se kiya gaya. وما أدراك ما ليلة القدر میزبانی کے فرائض لاہور ٹیکس بار کے جنرل سیکرٹری ثاقب منیر رانا نے ادا کیے فارملی سٹارٹ دس سیمینار آئی وڈ لائک ٹو کال مسٹر خرم شہباز بٹ پریزیڈنٹ لاہور ٹیکس بار ایسوسیشن فار ا ویلکم ایڈریس خرم شہباز بٹ صدر لاہور ٹیکس بار نے ایمنسٹی اسکیم سے پروگرام کا آغاز کیا لاہور ٹیکس بار ایسوسیشن ایور سنس اٹس انسیپشن ہیز بین میکنگ اف ایفرٹس to bridge the gap between the stakeholders of the tax community. And this event, in the presence of all those representatives, is a manifest of success on the part of Lahore Tax Bar Association to achieve the common objects. The intent of organizing this event in a joint form is to inculcate a clear understanding to the stakeholders about the newly promulgated ordinance and also to gather an insight of those who are going to give effect to the declarations which are about to be filed under the presidential ordinance. ICAP ke Naib Sadar Iftikhar Taj ne bhi amnesty scheme ke faaid ke bare mein bataya. Although we will be conducting our own seminars as well as ICAP, but this is very important to be here as well. And I thank you for that and for this idea, and it's a wonderful idea. I think we will keep on doing these kind of events in future as well. At the same time, I'd like to thank all the regional commissioners, chief commissioners, because in the end, this is FBR and we are on the other side. So whatever questions we will be having, I'm sure they will be having good answers for that. چیئرمین ٹیکس اکیڈمی لاہور ٹیکس بار ندیم بٹ نے ایسر ڈکلیریشن آرڈیننس 2019 کے خدوخال افادیت قانونی اور آئینی حیثیت کے بارے میں مکمل تفصیلات سے آگاہ کیا دیکھیں امنیسٹی اوبیسلی پچھلے سال بھی آئی ہے ابھی بھی اویلیبل سب سے جو مین کوشچن ہے جو میرے نزدیک میں نے پوری جو اس کو اسٹڈی کیا ہے جو شیئر بھی کیا پہلے لوگوں کے ساتھ یہ کس کو اویلیبل تو یہ چیک کرنا بہت ضروری ہوگا کہ آپ کا کلائنٹ انٹائٹلڈ ہے کہ نہیں ہے تو سچ بول کے جان چھوٹ رہی ہے جھوٹ بول کے نہیں ملے گا ٹائم چکے اتنا ہی تھا لاہور چیمبر آف کامرس کے نائب صدر فہیم اور رحمان سہگل نے بھی ایمنسٹی سکیم کے بارے میں تفصیل سے بات کی اور لاہور ٹیکس بار سے مطالبہ کیا کہ وہ ٹیکس دہندگان کے رائٹس کی آواز بھی بلند کریں میرے خیال میں یہ کل کی بات ہے جب آصف مجید خان صاحب وہاں لاہور چیمبر میں تشریف لائے اور ایک پریزنٹیشن دی اس دفعہ گورنمنٹ کی طرف سے بھی اور ڈپارٹمنٹ کی طرف سے بھی بڑی سیریس ایفرٹ نظر آ رہی ہے آئی ووڈ لائک ٹو اپریشیٹ سر اور جس طرح جتنی محنت سے جس طرح یہ ایمنسٹی اسکیم متعارف ہوئی ہے بینگ اے ریپرزینٹیٹیو آف بزنس کمیونٹی ہمیں تھوڑی ریزرویشنز بھی ہوتی ہیں ٹیکس پیئر
जब अपने जो जिन्होंने सारी ज़िंदगी टैक्स पे करके अपना बिजनेस कारोबार अपनी इंडस्ट्री चलाई हो, उनके लिए एक बड़ा ये जब एमनिस्टीज आती हैं तो बड़ा एक डिसअपॉइंटमेंट का भी एक एलिमेंट क्रिएट हो जाता है कि यार जो लोग टैक्स नहीं देते वो एकदम आके अपना अपना सारा कुछ क्लियर कर लेते हैं और ये सारी चीज़ें उनको ये सारा प्रिविलेज उनको मिल जाता है. बट सम हाउ बींग लाहौर चैम्बर ऑफिस बैरन में आपको बताऊं कि वी वर द मेन सपोर्टर ऑफ दिस एमनेस्टी. क्योंकि देखें हकीकत ये है कि हमारे मुल्क में जो शेडो इकोनॉमी है उसकी को रेशियो मोर देन 30% है. सो हमें किसी ना किसी तरीके से उसको मेन स्ट्रीम में ज़रूर लाना है. हल ये है कि जब तक हम अपने मुल्क को अपने पाँव पे खड़ा नहीं करेंगे, खुद मुख्तार नहीं होंगे, और खुद मुख्तारी का सबसे आसान और जो है इजी वे है कि आप अपने मुल्क में टैक्स नेट को बढ़ाएं. शहबाज भट्ट साबिक सदर लाहौर टैक्स बार और राना मुनीर हुसैन साबिक सदर लाहौर टैक्स बार ने भी एमनेस्टी स्कीम के बारे में तफसीली जायजा लिया, जिनका कहना था बार और बेंच की मुश्तरका काविशों से टैक्स निजाम की बेहतरी को मुमकिन बनाया जा सकता है. एमनेस्टी स्कीम को कामयाब करने के साथ साथ हुकूमत और एफबीआर को बेहतर हिकमत अमली और टैक्स कवानीन और टैक्स पॉलिसियों में तसलसल लाकर टैक्स बेस और टैक्स नेट को बढ़ाने पर तवज्जो देनी चाहिए. हम कहते हैं कि लोग टैक्स नहीं देते, मैं कहता हूं कि टैक्स सब लोग देते हैं. हम उस डाटा को यूटिलाइज ही नहीं कर सकते जिसके लिए हमारी टैक्स कलेक्शन होती है. आपकी मशीनरी और आपका सब्जेक्ट दोनों करप्ट है. मुझे ये कहने दीजिए, मैं भी करप्ट हूं, मेरा टैक्स कलेक्टर भी करप्ट है, वो हम में से ही है, बाहर नहीं. करप्ट का मतलब ये नहीं कि वो रिश्वत लेता है. करप्शन ये भी है इस मुल्क के साथ कि मैं अपनी आंखें किसी मामले में बंद कर दूं, इसलिए उसको साथी मामले में ना लीजिए. मेरा कहना यह है कि इसको एक दफा सारी जो सारा बिल्डअप है इसको सक्राइज कीजिए और कहिए बगैर किसी लेतोलाल के कहिए कि सब कुछ डिक्लेयर करें, हम आपसे नहीं पूछेंगे, देखिए सब कुछ शायद हो जाएगा. मैं रिक्वेस्ट करूंगा मेरे फादर राणा मुनीर हुसैन साहब से वो तशरीफ लाएं और जवाब करना चाहता. चैम्बर्स की तरफ से टैक्स के रेट ऑफ राइट की बात की गई है. सबसे पहले मैं इसको बताना चाहता हूँ कि एक बिल हमारे पास पाकिस्तान टैक्स बार में गुज़िश्ता एक साल से तैयार किया हुआ है, हमारे पास मौजूद है. हमें कोई चंदा नहीं दे रहा जिसके ऊपर रखकर हम इसको असम्बली में भेज सकें. तो मैं लाहौर चैम्बर से कहूँगा कि वो आए हमारे साथ मिलकर बैठे, बिल तैयार है, हम इस पर बैठते हैं, गुफ्तगू करते हैं, इसको असम्बली में भेजते हैं. इस पर बहुत सारी हमने डिस्कशन आपस में की हुई है, तो काइंडली बताइए दीजिएगा. हम आपसे कल विजिट कर रहे हैं. प्रोग्राम के आखिर में एमनेस्टी स्कीम के हवाले से सवालों और जवाबों का सेशन भी हुआ. नाउ जी हाउस इज ओपन फॉर क्वेश्चंस. वी हैव सर्टेन क्वेश्चंस जो मैं बारी बारी शेयर करता जाता हूँ जो इस वक्त आए हैं. द फर्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम असद अनीब. इनका क्वेश्चन है, टैक्स पेयर एरोनियसली डिक्लेयर द एग्रीकल्चर इनकम, एफबीआर इशूड हिम नोटिस अंडर सेक्शन 122(9), नाउ कैन ही पे टैक्स अंडर द एमनेस्टी स्कीम. मेरा ख्याल है कि इसमें तो एमनेस्टी का स्कोप नहीं है. इनकम तो ऐस सच है ही नहीं, एमनेस्टी के स्कोप में इनकम डिक्लेरेशन है ही नहीं. दूसरा है कि ये तो फिर अपनी इनकम भी नहीं है, एग्रीकल्चर इनकम है, तो प्रॉब्ली उसको वो जिस तरह एग्रीकल्चर इनकम डिक्लेयर करना चाहिए और उसकी रेट की एडजस्टमेंट होती है, तो वो चूँकि नहीं हो सकी तो उसके हवाले से नोटिस है. इसका एमनेस्टी में स्कोप नहीं है. ये अब अच्छा मौका है कि कोई क्वेश्चन इस तरह का है, टेक्निकल है, और जो मैं उसको प्रॉपरली या सही कंटेक्स्ट में जवाब नहीं दे पा रहा या नहीं दे पाया हूँ या समझ नहीं रहा हूँ, तो वो प्लीज़ जो है ना माइक लेके उसको ज़्यादा बेहतर तरीके से एक्सप्लेन कर सकते हैं तो ज़रूर करूँ. जी इसी सवाल का कोई जवाब अगर समझता हो दे सकता है, बिकॉज दोज पीपल हु हैव रेड द ऑर्डिनेंस दे आर अवेयर ऑफ द फैक्ट दैट द इनकम कैन नॉट बी डिक्लेयर्ड. ये क्वेश्चन एक्चुअली लाहौर टैक्स बार एसोसिएशन के दो लेक्चर्स के दौरान हो चुका है. अब वहाँ पे सवाल ये था कि 30 जून 2018 की एक शख्स ने अपना डिक्लेरेशन फाइल कर दिया, वेल्थ स्टेटमेंट में उसने एग्रीकल्चरल इनकम सपोज 10 लाख का क्रेडिट लिया हुआ है और अंडर द लॉ उसे 2 लाख का क्रेडिट मिलना चाहिए. अब व्हाइल रिकंसाइलिंग द वेल्थ
he has taken 8 lakh rupees excess credit which was not admissible to him, and again that an asset has already been created. Now the question is that if a person declares that 8 lakh rupees an asset and later on revise the return by declaring agricultural income at rupees 2 lakh and 10 lakh pe usne tax de diya hoga, wo uska asset ho jayega. तो ये बेसिक क्वेश्चन है कि क्या ये इस तरीके से उस डेक्लेरेशन को फाइल किया जा सकता है वो एक्सेस 8 लाख के कि नहीं. तो अब आप इस कॉन्टेक्स्ट में इसका जवाब दें वो ज़्यादा बेहतर है. वो एक्चुअली सवाल सब दोस्तों के पीछे जहन में चीज़ यही है कि क्या इस तरीके से वो रिवाइज हो पाएगी. भाई बट साहब आपका कोई अगर इस पर जरूरी. Sir, the next question is whether the share stocks of offshore companies shall be declared at 6% or the value of the property abroad be declared at taxed at 4%. And what about the fictitious liabilities? तो देखिए जी, पहले तो देखना ये है, अभी अगर आपको याद हो तो मैंने रिप्रेजेंटेशन में दिया था, अगर वो आपके फॉरेन एसेट्स हैं लेकिन वो शेयर्स की शक्ल में पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट की शक्ल में वो जो पड़े हुए हैं उसकी आपको पहले तो अप्रूवल भी लेनी है स्टेट बैंक से. बहरहाल इसमें दो चीज़ें, मूवेबल एंड इमूवेबल. अगर तो वो मूवेबल है तो मेरे पास इमूवेबल का डोमेस्टिक के लिए, देखिए अब वो चाहे बाहर वाला इमूवेबल है या आपका मूवेबल है या इमूवेबल है, दोनों सूरतों में अगर आप एसेट नहीं लेके आते तो वो तो 4% पे है, लेकिन अगर आप मूवेबल को नहीं लेकर आएंगे तो 6% रेट आपके पास आएगा. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज द ऑर्डिनेंस रिक्वायर्ड दैट द फॉरेन लिक्विड एसेट शैल बी डिपॉजिटेड इन फॉरेन बैंक अकाउंट. Question is that how the declarant comply with this condition in a case of registered shares or other securities held by him abroad? नहीं देखें ना, दो बातें हैं. अगर तो देखें, अगर आप वहाँ रखना चाहते हैं कोई मसला नहीं है, आपने repatriate अगर करना है तो 4% है, नहीं करना है तो 6% है. ये तो चॉइस आपकी है कि आपको 6% सूट करता है या पैसा कन्वर्ट करके बैंक में जमा करवाएंगे या पाकिस्तान में नाउ सर्टिफिकेट में लगाएंगे, चॉइस आपकी है. अगर आप 2% दे देते हैं तो ना कन्वर्ट करें, आप उसको ज़रूरत नहीं है, ये तो चॉइस टैक्स पेयर की होगी. जिसमें चीफ कमिश्नर आसम मजीद ने भी एमनेस्टी स्कीम के कानूनी और आईनी नकात के बारे में बताया. ऑप्शन सारे पाकिस्तानियों को दोबारा दी जा रही है कि बेनामी ऐसा की बातें बिल्कुल ठीक है कि इसकी रीजन होने चाहिए और शायद 2 साल बाद फिर आ जाए, लेकिन अभी बेनामी और पैटर्प और ग्रे लिस्ट जिनकी मैं बातें सिलेक्टेड तरीके से कर रहा हूँ उसके मद्देनज़र बैकग्राउंड में आप लोगों को, चूँकि आप सारे प्रैक्टिशनर्स हैं, यू नीड टू गो आउट टू योर टैक्स पेयर, टू योर क्लाइंट एंड कन्विंस देम कि फॉर द सेक ऑफ देमसेल्व्स, फॉर द सेक ऑफ स्टेट, फॉर द सेक ऑफ दिस पाकिस्तान जिसके लिए हम हैं और जिसकी वजह से हम हैं ना, बट सर ऐसे ही है ना, आपने बिल्कुल सही किया कि हम सारे अपने गिरबान में देखें और सारे चोट इसमें कोई महाजरत के साथ, वो टैक्स कलेक्टर है, टैक्स पेयर है, टैक्स प्रैक्टिशनर है, वकील है, बार वाले हैं, मैं हूँ, हम लोग चैम्बर वाले हैं, वी ऑल आर पार्टली रिस्पॉन्सिबल. FBR के कमिश्नर राय इरशाद ने एमनेस्टी स्कीम को आईआरएस में फाइल करने का तरीकेकार को भी वाजा किया. तो इस तरह एक एसेट की वैल्यू एंटर होगी, उसके बाद आप नेक्स्ट जो भी देना चाहें फॉरेन है या जो भी एक्सपेंडिचर है उसकी वैल्यू एंटर करते जाएं, एंड पे जाके आपको एक और टैब मिलेगा कि टैक्स पेएबल कितना बनता है. जब उसको दबाएंगे और कैलकुलेट कर बटन दबाएंगे तो वो सारा का सारा जो आपने मुख्तलिफ एड्स में एंट्रीज कर रखी हैं डिक्लेरेशन की उसकी वैल्यू लेके और उस पर जो रेट अप्लाई करके आपको ना सिर्फ ये बता देगा कि टैक्स कितना बनता है बल्कि ये भी बता देगा कि अगर वो पे कर दिया तब तक या नहीं किया तो वो सारी चीज़ें आपको वहाँ पर मिल जाएंगी. यहाँ पर जाकर आपने एसेट डिक्लेरेशन को रोक देना है और रिटर्न की तरफ आ जाना है. अच्छा, इसमें जैसे ही आप एसेट डिक्लेरेशन की टैब दबाएंगे और साल एंटर करेंगे तो आपको एक ईमेल में मैसेज आ जाएगा कि आपकी जो वेल्थ स्टेटमेंट है, जो अगर आप इंडिविजुअल हैं या एओपी हैं तो आपने वेल्थ स्टेटमेंट को चेंज करना है, अगर कंपनी है तो रिटर्न वगैरह को चेंज करना है. तो जैसे ही आप दबाएंगे तो आपको ईमेल आ जाएगी कि आपकी जो वेल्थ स्टेटमेंट है या रिटर्न है वो रिवीजन के लिए ऑन होगी, यानी ऑटोमेटिक प्रोसीजर. आज सुबह मैं इसको समझने के लिए खुद मैंने अपने लॉगिन से जाके तो डिक्लेरेशन
एंटर किया कि मैं डिक्लेयर करना चाहता हूँ, तो जैसे ही मैंने डिक्लेयर किया मेरी जो वेल्थ स्टेटमेंट है अब वो रिवाइज मोड में पड़ी है। उसी के साथ मुझे मैसेज आ गया कि आपकी जो वेल्थ स्टेटमेंट है और रिटर्न है आप इसको रिवाइज कर सकते हैं। तो उसी वक्त आपको स्टेट में मैसेज आ जाएगा, कहीं से अप्रूवल की जरूरत नहीं है। जैसे ही डिक्लेरेशन आप एंटर करेंगे कि मैं डिक्लेयर करने लगा हूँ, आपकी वो ऑटोमेटिकली सिस्टम में खुल जाएगी कि अब आप इसको रिवाइज कर सकते हैं। अच्छा, इसमें अब जाने का तरीका ये है कि आपने डिक्लेरेशन का ड्राफ्ट बना लिया, आप अब दोबारा मेन्यू में जाएं और वहाँ पर रिटर्न में जाके जब आप जाएंगे तो आपको वहाँ ड्राफ्ट में, ड्राफ्ट वाला जो साइट पड़ी होती है ड्राफ्ट में जाएंगे तो वहाँ से आपको ये मिल जाएगा कि आपने जो रिवाइज करना है उसमें आपने जो भी रिलेटेड एंट्री है वो उसमें डालें। अब ये आपके दोनों डॉक्यूमेंट्स तैयार हैं, अब फिर इनको छोड़ दें और आप PSID की तरफ चले जाएँ। उसका वो ITMS भी होती है, वो उसका एक FBR की वेबसाइट पे लॉगिन बना हुआ है कि आप ई पेमेंट करनी चाहते हैं तो वो आप उसके लिए सब, उसके बाद PSID जनरेट करेंगे। PSID जनरेट करने का ये है कि जैसे ही आप ई पेमेंट में जाते हैं तो आपको एक फॉर्म खोल देता है जिसके अंदर फिर आप एंट्री करते हैं कि कितनी पेमेंट करनी है, कितनी अमाउंट है, फॉरेन करेंसी में करनी है, जिसमें करनी है। तो एंड में जाके आपको एक PSID जनरेट जाती है, उसके ऊपर एक नंबर भी लगा होता है जिसको आप बैंक में ले जाकर किसी जगह पर से भी आप उसकी फिर आगे फर्दर पेमेंट जमा करवा सकते हैं। इसमें एक चीज़ का ख्याल रखें कि जब आप IRS में डिक्लेरेशन भी कभी ड्राफ्ट बना लें और रिटर्न का भी बना लें तो डिक्लेरेशन वाले ड्राफ्ट में आपको एक एट्रीब्यूट का बटन मिलेगा, उसमें ज़रूर जाना है, वो मैंडेटरी है। एट्रीब्यूट में जाके आपने ये सिलेक्ट करना है कि आप पेमेंट 30 जून से पहले करना चाहते हैं या डेफर्ड पेमेंट करना चाहते हैं। सिस्टम फिर आपको उसके मुताबिक चलाएगा, आपके आगे जो लाइबिलिटीज़ हैं वो उसके मुताबिक उसको एडजस्ट करेगा कि आप 30 जून के बाद जाना चाहते हैं, डिफ़ॉल्ट सरचार्ज की तरफ जाना चाहते हैं, तो ये एट्रीब्यूट में जाके अदरवाइज आप उसको फाइल नहीं कर सकते। तो अब जब PSID जनरेट होगी तो उसके बाद एक है कि डोमेस्टिक एसेट्स के हवाले से PKR में पेमेंट करनी है तो वो तो आप बैंक में जाके करेंगे, और अगर आपका फॉरेन एसेट है तो उसका जो स्टेटमेंट ऑफ पाकिस्तान का जो सर्कुलर है उसके मुताबिक आप जाएंगे तो उसके चार पार्ट्स हैं स्टेटमेंट ऑफ पाकिस्तान के सर्कुलर के। एक तो उन्होंने बताया है कि जो फॉरेन करेंसी है 10 फॉरेन करेंसीज उन्हें दी हैं, उन 10 फॉरेन करेंसीज को PKR में कन्वर्ट कैसे करना है, उसका रेट क्या होगा। तो पहली चीज़ ये है कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान रोज़ाना एक डेडिकेटेड मेल के ज़रिए रोज़ाना रेट एक FBR को बता देता है कि आज इस रेट पे इस इन करेंसी की कन्वर्शन होगी। तो जैसे ही आप PSID वगैरह में जाएंगे या आप डिक्लेरेशन में अमाउंट एंटर करेंगे तो वो जो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने रेट बताया है उसके मुताबिक आपकी वो आपस में कन्वर्शन। प्रोग्राम के आखिर में मेहमानों में शील्ड और सुवेनिर भी तकसीम किए गए। प्रोग्राम का अख्ताम लाहौर टैक्स बार के नायब सदर आशिक अली राणा ने मेहमानों का शुक्रिया अदा करके किया। नाउ द सेशन इज कंप्लीशन। आई वुड लाइक थैंक्स टू मिस्टर चीफ गेस्ट ऑफ द डे, ऑनरेबल प्रेसिडियम एंड द वर्किंग मेंबर्स ऑफ द बार, प्लीज सिट हियर। इस मौके पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए टैक्स माहिर कानून का कहना था, एज इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट्स ऑफ पाकिस्तान हम तो हर वक्त ये प्रमोट करते हैं कि डॉक्यूमेंट होनी चाहिए इकॉनमी। जो भी एफर्ट FBR या गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान करती है जिससे इकॉनमी डॉक्यूमेंट हो सके, जिससे ट्रांजैक्शन डॉक्यूमेंट हो सके, हम तो उसको सपोर्ट करते हैं। और मुझे तो ये स्कीम ठीक लग रही है, एक अपॉर्चुनिटी है सबके पास, पर्टिकुलरली बेनामी अकाउंट्स के लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है, लोगों को इसको यूज़ करना चाहिए। और जो भी एक अच्छी एफर्ट है जिससे स्टेट का फ़ायदा हो, जिसका ओवरऑल डॉक्यूमेंटेड इकॉनमी जो है उसका साइज ठीक डिटरमिन हो सकता हो, दैट्स अ ग्रेट एफर्ट। ये एमनेस्टी खेलना, ये उन लोगों की हकतलफी है जिन्होंने पहले टैक्स दिया हुआ है, तो जो लॉफुली टैक्स देते हैं, राइटफुली टैक्स दे रहे हैं, उनकी हक तलफी आप कर रहे हैं। उन्होंने 2 रुपए जिस पर मुझे पता है 50 साल प्रैक्टिस की है, 15 एमनेस्टियाँ भुगता ली हैं, तो 15 एमनेस्टी में जो 10 साल चोरी करता है
वो जाके फिर 2% 4% पे दे देते हैं, क्यों दें? अपनी इनमें कैपेसिटी इतनी बिल्डिंग कैपेसिटी बिल्डिंग करें कि वो जाके चीज़ें डॉक्यूमेंटेड हैं उनको इस्तेमाल करें। देखें जी, रजिस्ट्री होती है तो इनके पास टैक्स आता है, टैक्स तो ये खा लेते हैं, जमा कर लेते हैं कि ये हमारा बजट पूरा हो रहा है। तो वो जिसने खरीदी है उससे सोर्स तो इन्होंने पूछना है, किसी और ने तो नहीं पूछना। देखिए, ये पहली बात तो यह है कि जो टैक्स एमनेस्टी स्कीम हुकूमत ने लॉन्च की है, यह वक्त की ज़रूरत थी। जिस तरह की आवाज़ और जिस तरह का नारा, जिस तरह के स्लोगन पर यह हुकूमत आई थी, उसके स्लोगन को लाने के लिए, जो हर्डल थी वो दूर करने के लिए एमनेस्टी लाई गई है। लेकिन इसकी कामयाबी का अनसर सिर्फ और सिर्फ FVR के ऑफिशल्स के ऊपर है और FVR के ऊपर है कि वो किस तरह इसको आसान से आसान ज़राए से और जो लोगों के सवाल क्रिएट होते हैं साथ साथ उनको हल करने में कामयाब होती है। सबसे ज़्यादा जो बात है कि अभी अपने हमारे चीफ कमिश्नर साहब ने, चीफ गेस्ट ने कही कि जनाब हमारे पास 27 ममालिक से यह इंफॉर्मेशन आ चुकी है, तो खुदारा हम FVR के चेयरमैन से रिक्वेस्ट करेंगे कि इसके जो टैक्स की अदायगी का प्रोसीजर है उसको बहुत आसान कर दें। जैसे हमारे दोस्त राणा मुनीर साहब ने कहा कि हमें बहुत आसान तरीके से बाहर से यहाँ पाकिस्तान पैसे आएँ और उसको खुद वो जमा करा सके, बजाय इसके कि वो पहले UK जाएँ, यू अपने USA जाएँ और फिर न्यूयॉर्क से पाकिस्तान आएँ और फिर वो इस तरह जनरेट हो, ये एक लॉ प्रोसीजर, इसे ठीक किया जाए। अगर किसी बंदे से कोई गलती हो गई है तो वो रिवाइज क्यों नहीं कर सकता? ठीक है, नंबर वन। नंबर टू, इसमें जो अब क्वेश्चन और बहुत सारे हो रहे हैं कि एसर्ट्स के अंदर कोई बेनिफिट इसमें नहीं दिया जा रहा, बिल्कुल ठीक है, लॉजिकली कोई बात समझ भी आती है। प्लस इसमें यह है कि अब जैसे कहा जा रहा है कि फाइलर का स्टेटस बड़ी जल्दी आएगा, वो अगर आप लोगों को दे देंगे तो बहुत अच्छा हो जाएगा, वरना फ़ायदा कोई नहीं है उसको, रिटर्न फाइल करके भी वो नॉन फाइलर रहेगा। प्लस इसके अंदर यह है कि जो वो कह रहे हैं कि रजिस्ट्रेशन का जो प्रोसेस है, एक बंदा अगर NTN होल्डर नहीं है या सेल टैक्स में रजिस्टर्ड नहीं है तो उसको फ़ौरन से पहले उसकी रजिस्ट्रेशन करें, ताकि देखिए उसकी पावर इंटैक्ट होगी तो वो कुछ कर पाएगा। तो कुछ स्टेप्स ऐसे हैं अगर ये जल्दी कर लेंगे, और प्लस एक और भी रिक्वेस्ट है कि अगर इसकी डेट जो है ना फाइलिंग की, वो अगर बाद में एक्सटेंड कर दी जाए, आज नहीं तो चले कल, क्योंकि बड़ी शॉर्ट टाइम है, स्पेशली फॉरेन एसेट्स में तो बहुत ही थोड़ा टाइम है, इतने टाइम में तो एसेट ही रिपेट्रिएट नहीं होना वहाँ से। अब रही बात दूसरी के जो लोगों को क्या, देखें लोग अब मानते हैं या नहीं मानते हैं, अगर आप मान जाते हैं तो आपका बेनामी एसेट भी कवर हो जाता है, ठीक है, अगर आप नहीं मानते हैं एसेट भी जाएगा, प्लस अगर आपका डिक्लेयर्ड एसेट है उसका सोर्स नहीं है या आप दूसरे अदरवाइज एसेट्स हैं जिसका आप कवरेज नहीं आप ले सकते, तो फिर आप क्या करेंगे? फिर 111 सेक्शन आपको लगेगा, डीम्ड इनकम बनाएंगे, उस पर डिफॉल्ट सरचार्ज आएगा। इवन मैंने जो कैलकुलेशन की है उस हिसाब से 70 से 75% जो है वो FVR के पास चला जाएगा। तो बेहतरीन टाइम है लोगों के लिए जनाब, वो इसमें से फ़ायदा उठा लें, हम तो यही कहेंगे। अब देखें, कल को किसी का केस ख़राब होता है तो कभी किसी चार्टर्ड अकाउंटेंट या वकील का केस नहीं ख़राब हुआ, वो तो उस बंदे का ख़राब होगा, स्टेक पे तो वो स्टेक होल्डर लगेगा, दूसरा नहीं लगेगा। इसलिए सजेशन यही है कि जनाब बेस्ट वे है, इससे कम रेट और क्या होगा, इससे कम रेट आप अब और आपको मिल नहीं। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने एक मौका और दे दिया है कि अनडॉक्यूमेंटेड इकोनॉमी को डॉक्यूमेंट किया जाए। मैं समझता ये हूँ कि लाहौर टैक्स बार एसोसिएशन, दूसरे इदारे और FBR जब तक अगर इकट्ठे बैठ के इस पर ब्रेनस्टॉर्मिंग नहीं करेंगे उस वक्त तक ये स्कीम कामयाब नहीं हो सकती। हमारी इंटेंट ये होनी चाहिए कि हम ज़्यादा से ज़्यादा डॉक्यूमेंटेशन ऑफ इकॉनमी को फ़रोग दें, और ये इसी तरीके से पॉसिबल है जब सारी ऑर्गेनाइजेशन FBR के साथ शाना बशाना मिल के एफर्ट करें। और हम, क्योंकि अगर आप लायर कम्यूनिटीज़ की बात करें तो हम रिप्रजेंट कर रहे हैं टैक्स पेयर्स को, तो हम एक तरह से स्टेक होल्डर्स भी हैं स्कीम के अंदर, तो हम ये समझते हैं कि हमारे कुछ फ़राइज़ हैं और हम कोशिश कर रहे हैं कि उन फ़राइज़ को बखूबी FBR के साथ मिलकर निभा सकें। इस बार चेंज ये आया कि एक तो रेट उन्होंने 1% डिक्रीज़ कर दिया, और दूसरा गवर्नमेंट ने एक गुड स्टेप ये लिया है कि उन्होंने कहा कि आपने 30 जून 2019 तक जो कैश है जिसके अगेंस्ट आप वाइट कर रहे हैं टैक्स जमा करवा के, वो आपने स्टिल बैंक में रखना है, ठीक है, जिससे एक तो गवर्नमेंट को पता चल सके कि ये बंदा एक्चुअली जो इसकी जो यानी कि इसका जो मोटिव है वो आया है कि वो एमनेस्टी क्लियर करना है कि नहीं है। और दूसरी बात ये है कि जो कि एमनेस्टी का जो इस बार टाइम पीरियड दिया गया, एक तो रमज़ान है आपको पता है, इसके अंदर तो वैसे ही अभी तक तो ड्राफ्ट भी वो भी फाइनल नहीं हो सका है, ठीक है, उसमें कई किस्म की खामी है जिसको दूर करने की भी ज़रूरत है, और फौरन ईद है, ईद के बाद आपका जून का एक मंथ है,
ٹھیک ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو جسٹ 20 ڈیز ہیں ڈکلیریشن کے لیے، جو کہ بہت کم ہے۔ گورنمنٹ کو چاہیے کہ اس کا ٹائم لمٹ کو بڑھایا جائے تاکہ ہر بندہ جو ہے اس میں پارٹیسپیٹ کر سکے اور جس امنیسٹی کو مزید کامیاب بنایا جا سکے۔ حکومت جو ہے وہ اکانومی کو ڈاکومنٹڈ کرنے کی طرف جا رہی ہے، اور جو نہیں اس کو ڈاکومنٹ سیریس نہیں لے گا، اکانومی کے ڈاکومنٹیشن میں پارٹیسپیٹ نہیں کرے گا، وہ لاس میں رہے گا۔ اس کے کانسیکوینس میں حکومت جو ہے نا ان کی کنفسکیٹ کر سکتی ہے پراپرٹیز کو، اور بعد میں، اور یہ بھی آج کی خبر ہے کہ حکومت جو ہے نا وہ پلاسٹک منی انٹروڈیوس کروا رہی ہے، بڑے کرنسی نوٹس جو ختم ہونے کی طرف جا رہے ہیں۔ کیش میں ٹرانزیکشن 500 روپے سے اوپر جو ہے نا وہ ممکن نہیں ہوگی پھر بعد میں، تو اس وقت آپ کو یہ امنیسٹی بھی گزر چکا ہوگا، یہ ٹائم دوبارہ نہیں ملے گا۔ اور یہ بالکل مناسب ریٹ ہے 4% کا یا 1.5% کا، اس سے زیادہ بینیفٹ حکومت آپ کو نہیں دے سکتی۔ پاکستان کی اقتصادی اور معاشی ترقی اور امنیسٹی اسکیم 2019 کو کامیاب بنانے کے لیے حکومت اور ٹیکس مشینری کو ہنگامی بنیادوں پر کام کرنے کی ضرورت ہے۔ کیمرامین ٹیم امان بٹ، بلال توفیق اور ٹیل میڈیا کے ساتھ افضل ایوبی، لاہور۔